સુરતમાં આજે વકીલો દ્વારા કલેક્ટરને એક મૌખિક રજૂઆત કરવામાં આવી હતી જેમાં જણાવવામાં આવ્યું કે સુરત ડાંગ અને વલસાડના અધિકારીઓએ દસ્તાવેજની નોંધણી દરમિયાન સ્ટેમ્પ ડ્યુટી ઉપર બિલેટ અપ તરીકે ગણવાની ફરજ પાડી છે અને તેનો પરિપત્ર જાહેર કર્યો છે ત્યારે આ નિર્ણય પક્ષકારોને આર્થિક રીતે અને કામગીરી રીતે મુશ્કેલી ઊભી કરી શકે છે આ મામલે કલેક્ટરે તાત્કાલિક જ વકીલોની રજૂઆત સાંભળીને નિર્ણય જાહેર કર્યો હતો કે જે અધિકારીઓએ નવો પરિપત્ર બહાર પાડ્યો છે તે લાગુ થશે નહીં જૂની રીત મુજબ જ સ્ટેમ્પ ડ્યુટી અને દસ્તાવેજોની નોંધણી થશે એડવોકેટના પ્રતિનિધિ તરીકે નીલકંઠભાઈ બારોટે મુલાકાત કરી તેમાં ડોક્ટર કલેક્ટરે કહ્યું કે

जो ये कानून के मुताबिक नहीं है ये कानून के मुताबिक नहीं है इसीलिए मैं आपको कह रहा हूँ कि ये जो उन्होंने जो सूचना जो प्रकाशित की है वो सूचना उन्होंने गांधीनगर किसे उनसे नहीं मिली है मतलब उनका सुपीरियर अथॉरिटी है उन्होंने ये सूचना नहीं दी है सही में दूसरी बात ये है कि ये सूचना जो है वो लीगली भी नहीं है लीगल का ये रूप नहीं है सिर्फ एक अधिकारी अपनी चेयर में बैठता है और दो तीन अधिकारी साथ में बैठ के एक सूचना बाहर प्रकाशित करते हैं और ये सूचना के से आज सूरत के हमारे जो प्रॉपर्टी परचेजर्स है उनको सूरत के हमारे अधिवक्ता को यहाँ पे ये कंफ्यूजन पैदा हो रहा है तो ये विरोध करने के लिए हम सब अधिवक्ता यहाँ पे इकट्ठे हुए हैं कितने वकील यहाँ हमारे ये सौ डेढ़ सौ वकील यहाँ पे खड़े हैं बाकी सब लोग कोर्ट के काम में है वो सीधे यहाँ पे आ रहे हैं तो मेरे अंदाज से अभी एक घंटे में पाँच से सात वकील यहाँ पे इकट्ठे हो जाएंगे और हम सब साथ में मिलकर ये कागज का विरोध करेंगे चालू है कोर्ट भी चालू है तो कि आज कोर्ट शुरू अभी चालू है कोर्ट कोर्ट का काम कामकाज अभी चल रहा है पर मैं आपको ये आपके माध्यम से बताना चाहता हूँ कि ये ऑल ऑफ अर्ली मॉर्निंग ग्यारह बजे ये प्रॉब्लम क्रिएट हुआ है जितने भी वकील हमारे मिले आपस में सबको हमने टेलीफोन किया है लेकिन सब लोग काम में है दो बजे अभी छुट्टी होगी रिसेस होगी रिसेस में सभी लोग यहाँ पे आएंगे हमने कलेक्टर साहब का टाइम लिया है दो बजे हम साथ में मिलके 500 700 एडवोकेट साथ में मिलके हम ये हमारी बात उनके सामने रखेंगे नहीं मांग पूरी नहीं होगी सब ना, मांग ना पूरी हुई तो हम सब अधिवक्ता हैं हम जानते हैं कि कानून के रूप से हम आगे बढ़ेंगे हमारी मांग सिर्फ हमारी मांग नहीं हमारी मांग जनता की मांग है हम जनता के प्रतिनिधि हैं और ये हमारी जनता जो अभी ये तकलीफ हो रही है वो उनको ये तकलीफ ना होए ये सिर्फ एक कागज का जो एक परिपत्र रूप बना रहे हैं हम उसको ये गलत ये है ये सब बात करने के लिए यहाँ कलेक्टर साहब के पास हम आए हैं કેમેરામેન ચેનલ વિરાણી સાથે વિશાલ છેડામ માનવ પ્રભા ન્યૂઝ સુરત અમારા વિડિયોની નવી નવી અપડેટ મેળવવા માટે સબ્સ્ક્રાઇબ કરો માનવ પ્રભા ન્યૂઝ ચેનલને બેલ આઇકન ક્લિક કરો લેટેસ્ટ વિડિયો સૌથી પહેલા મેળવવા માટે